Okay, Hansal, can you share a few of the moments that we've shared? First, I want to just thank media. Right. The media has been very, very supportive from the time we have announced Aligarh. जब हमने पहला लुक अनाउंस किया जब हम शूटिंग कर रहे थे उस दिन से लेकर आज तक मुझे पता है कि आज बहुत सारे इवेंट्स हो रहे हैं फिर भी आप इतनी बड़ी तादाद में यहाँ आए हैं उसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आई एम रियली रियली थैंकफुल कीप सपोर्टिंग अस दिस वे आई जस्ट वांट टू ऐड ऑन दैट सर इन दिस फिल्म आई एम प्लेइंग अ जर्नलिस्ट सो नाउ आई कैन टोटली अंडरस्टैंड हाउ मच एफर्ट एंड पेन यू गाइस पुट इन फॉर अ स्टोरी सो थैंक यू सो मच थैंक यू रियली So I want to thank all of you. हाँ मुकेश छाबरा को बहुत थैंक यू बोल दिया थैंक यू मुकेश मैंने मैंने राजकुमार को कास्ट किया था एंड नहीं दिस ये अलीगढ़ बहुत ही इट्स अ वेरी स्पेशल फिल्म क्योंकि इसमें एक तो पर्दे के सामने मतलब आप देख रहे हो दो मतलब शायद भारत के सबसे अच्छे एक्टिंग टैलेंट को टू अ फाइन इंडियाज फाइनेस्ट एक्टिंग टैलेंट्स आर लॉकिंग हॉर्न्स ऑन स्क्रीन दे आर नॉट प्लेइंग लवर्स बट आई थिंक समवेयर इन द फिल्म दे फॉल इन लव विथ ईच अदर एंड अलोंग विद देम देयर इज एन एनसेंबल व्हिच हैज डन अ वंडरफुल जॉब बट बिहाइंड द सीन्स वी हैव आई थिंक परहैप्स वन ऑफ द फाइनेस्ट टीम्स दैट कुड आई कुड हैव I have not made this film. This film has been made because of perhaps the blessings of Professor Siras, first of all. Professor Siras, his story fell into my lap. That story fell into my lap. The fact that I got attracted to the story and I took it to my long-time collaborator, brother, friend, Apoorva Aswani, who has been editing my films. I asked him to write it. And he wrote, Apu, you have written your life's best script in your first film. I don't know what you'll do next. I found this wonderful director of photography, Satyarayan Nagpal, who's sitting there quietly in that corner. Can you both of you join us? Please join us. Please, Satya and Apu. Satya, Apu. For the first time in my career, Thank you, Eros. I could afford a production designer. Indranil. Indranil, come up. And for the first time, I had a producer who did not interfere with me. Shailesh Singh. The guy who is taking all the credit for casting Manoj, Mukesh Chabra. And Hansal ke bete, tum upar aa jao. Jay, the chief AD of our film. Pia, kahan pe ho? Our costume designer. She's Pia dressed Benegal. So well. As Siras. Pia has done costume for me in Zubeda. So it's a very long and old association, which has been continuing since a long time. Alok. So, for coming all the way. Alok. ऐसा लग रहा है जैसे मतलब अभी हमने नाटक जो है वी हैव जस्ट परफॉर्म्ड आवर प्ले बट दिस इज नॉट ओनली द टीम आई मीन देर आर यू नो 60-70 पीपल हु पुट इन देयर स्वेट एंड ब्लड टू मेक इट हैपन द वे इट हैज हैपेंड एंड थैंक यू अपू फॉर राइटिंग सच अ फैंटास्टिक रोल फॉर मी एंड it had everything. I just had to work hard. That's it. Raj, thanks again. Hansal, thank you very much. You've always been very, important part of my life. I thought you were going to say you've always been very patient. Yeah, I was very patient. So thank you. Thank you, guys. Thanks a lot. We are going to run the promo once again and wrap up the evening. Thanks again. Thank you. Thank you, friends. Thank you, media. And please, बहुत बहुत आवाज मतलब जोर से आवाज आप लगाइए आपके मीडिया में कि इस ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट कैसे मिल सकता है
How can this trailer get an A certificate? This censor board has lost its marbles completely. Talia. Okay, we'll have media Q&A, and after that, we'll be running the promo. हेलो आई होप यू कैन हियर मी नो जिस तरह की जिस आप दोनों से हंसल आपसे भी और मनोज आपसे भी जिस तरह की फिल्म को यू नो फिल्म को अप्रिशिएट करा जा रहा है आपके परफॉर्मेंस को अप्रिशिएट करा जा रहा है मनोज और हंसल जी ने कहीं कहा कि ए सर्टिफिकेट इस तरह के ट्रेलर को और यकीनन ट्रेलर में कुछ भी ऐसा नजर नहीं आता जिस पे एतराज करा जाए इसके लिए क्या प्लानिंग है आपकी यकीनन मीडिया तो आपके साथ है जैसे आपने कहा शुरू से लेकर अब तक लेकिन आपकी अपनी अपनी खुद की रणनीति क्या होगी रणनीति वही है जो हमारे संविधान में हमें जो रणनीति दी गई अधिकार दिए है वो हम करेंगे हम खटखटाएंगे अभी हम जाएंगे ट्रिब्यूनल के पास उनसे बस यही है कि हमारे पास एक महीना रहता है फिल्म को प्रमोट करने के लिए और ये फिल्म न सिर्फ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एंटरटेनमेंट मीडियम है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट फिल्म है हमारे देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण फिल्म है और ऐसी फिल्म के प्रमोशन पे ये इन्होंने रोक लगा दी है ए सर्टिफिकेट देकर क्योंकि ये ट्रेलर सिर्फ सर्टिफिकेट वाली फिल्म के साथ चल सकता है तो ये उन्होंने रोक लगा दी सरकार के अपॉइंटेड सेंसर बोर्ड ने रोक लगा दी है तो मैं इसके खिलाफ आई एम शोइंग यू द ट्रेलर इन प्रोटेस्ट आई एम शोइंग इट यू इन प्रोटेस्ट एंड एब्सोल्यूट एंगर ओके मनोज आप क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से हंसल ने कहा कि ट्रेलर तो दिखाया लेकिन कहीं कहीं नाराजगी है कहीं गुस्सा है इस बात का कि ए सर्टिफिकेट की और यकीनन बहुत महत्वपूर्ण फिल्म है बहुत इंपॉर्टेंट फिल्म है एक पैगाम के साथ फिल्म है नहीं नहीं हम लोग जब हमने सुना था कि ट्रेलर को ए सर्टिफिकेट मिला तो पहले तो मुझे समझ में नहीं आया कि ट्रेलर को भी सर्टिफिकेट मिलता है क्या और तो नहीं 22 साल के करीब में पहली बार मुझे ये अंदाजा हुआ कि ट्रेलर को भी ये सर्टिफिकेट मिलता है लेकिन मैं देखूं अगर डिजिटली अगर आप जाके देखें तो कई सारे प्रोडक्ट्स ऐसे आ रहे हैं वो अच्छे हैं सबको बनाने का अधिकार है लेकिन मुझे लगता है कि डबल ए सर्टिफिकेट उन ट्रेलर्स को मिलना चाहिए इस बेचारे ट्रेलर को तो बख्श देते हैं इसमें तो सिर्फ सीरियस अपनी बातें किए जा रहा है कोई ऐसी चीज हो नहीं रही है ना कही जा रही है जिससे कि एक बच्चे की सेंसिबिलिटी को धक्का पहुंचेगा मतलब वी आर ऑल टेकन अबैक वी आर ऑल शॉक्ड हंसल ने सही कहा कि कहीं ना कहीं चीजों को फिर से सुधारने की जरूरत है सेंसर बोर्ड के लेवल पे मैं तो एक्सट्रीम पे सोचने वाला आदमी रहा हूं इस मामले में कि मेरा तो मानना है कि सेंसर जैसी कोई चीज होनी नहीं चाहिए एंड खास करके इस तरह के समय में जहां पर डिजिटल मीडिया प्रिंट मीडिया और टेलीविजन मीडिया से भी ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है लेकिन आप अगर